गाइस गुड मॉर्निंग। आज है डेट 18 जुलाई 2023। मतलब मेरा फेवरेट दिन है। मेरा 18 मेरा डेट ऑफ बर्थ, इसलिए मैं 18 मेरा फेवरेट है। 9 मेरा लकी नंबर है, इसलिए आज से स्टार्ट होने वाला है मेरा नेक्स्ट करियर ऑफ फिटनेस। अक्टूबर 2 को कंपटीशन है। अभी 2 मंथ 12 डेज बचता है। पूरा प्रिपेयर करेंगे कंपटीशन को। प्रेप कैसा रहता है, क्या क्या रहता है, नेचुरल, पूरा नेचुरल करने वाला हूँ मैं। आपको दिखाता हूँ कैसा डाइट हो रहता है, कैसा वर्कआउट रहता है। पूरा स्टडी करके कौन सा सप्लीमेंट लेना है आपको। पूरा आज से मैं का वीक में 3 बार ब्लॉग, डेली शॉर्ट्स रेगुलर अपलोड करूँगा। बने रहिए मेरे साथ। आज से स्टार्ट होने वाला है मेरे जर्नी।